સુરતના ડિંડોલી વિસ્તારમાં લગ્ન પ્રસંગમાં મનોજ મારવાડી અને તેમના પત્ની પર અસામાજિક તત્વો દ્વારા હુમલો કરાયો હતો મહિલાએ આક્ષેપ કરતાં જણાવ્યું હતું કે કોઈ પણ કારણ વગર છ થી સાત જેટલા અસામાજિક તત્વો દ્વારા તેઓ પર હુમલો કરાયો હતો જો કે તેઓ દ્વારા પોલીસને જાણ કરાઈ હોવા છતાં કોઈ કામગીરી કરતા અસામાજિક તત્વો બેફામ અને બેખોફ થઈ ડિંડોલી વિસ્તારમાં ફરી રહ્યા છે ત્યારે હાલ તો અસામાજિક તત્વોને લઈને કરાયેલા આક્ષેપ બાદ પોલીસ આ મામલે શું પગલાં લેશે તે જોવાનું રહ્યું છે આપણા मेरा नाम पूजा पूजा मनोज मारवाड़ी है हम लोग शादी में गए थे सर मेरा पति और मैं हम लोग एंजॉय कर रहे थे हल्दी का फंक्शन था एंजॉय कर रहे थे हम लोग साढ़े नौ बजे घर से गए थे ग्यारह बजे हम लोग के साथ में आस्था हुआ वो लोग सामने से आए मेरे पति को बोलने लगे इधर आ मेरा पति ने बोला कि भाई तुम्हारा हमारा कुछ लेना देना तो कुछ नहीं है उन लोग ने ऐसा बोला कि नहीं भाई हमारा भी कुछ लेना देना नहीं है फिर ऐसे कहा मैं हम लोग को इधर आ जा मैं औरत जाती तो मैं जाए उन लोग के पास तो वो तो वो लोग थे तो मेरे पति को उन लोग साइड पे लेके गए उधर लाइट वगैरह कुछ भी नहीं था सर और मेरे पति के साथ में हाथापाई करने लगे फिर एक लड़का आया और मेरे को बोलने लगा कि हम मामी ऐसा मामी बोलता है मेरे को, मेरे को मेरा भाई जैसा लगता था उसने मेरे को बोला कि मामा को मार रहे है तो मैं दौड़ती गई सर उधर तो मैंने देखा कि मेरे पति को सात अच्छा से आठ जन थे उन लोग मार रहे थे मैं कुछ कर नहीं पाई सर में चिल्लाने लगी उन लोग मेरे आप मेरे पास आके मेरे पे भी आता पाई करने लगे उन बता रहे थे अगर पुलिस के पास जाएगी तो बोले तेरे पति को अगर बाहर मिलेगा तेरे पति को भी मार क्या नाम गए छह से सात लोग थे सर सबका नाम तो नहीं पता है खाली तीन जन का नाम पता है लालू एंसम और अमूल सा सर